اسلام علیکم ناظرین سن ٹیلیویژن نیوز جو پارا مائے ہمان جو بیزبان فیاض نائچ گفتگو کندا سو امریکہ جے اندر صدارتی چونڈن جے حوالے سان امریکی عوام ہن وقت ووٹ جے مرحلے ماں گزر رہیا ہے پنجاہ اسٹیٹس ایں واشنگٹن ڈی سی جو ہے وہ مختلف ہندن تے جکا پولنگ جو سلسلہ جاری ہے ہیلری کلنٹن پنجے مڑس یعنی اگونے صدر بل کلنٹن سان گڈجی نیو یارک جے ہکڑے ڈوراں علاقے میں پنجو ووٹ جو کاسٹ کیا تاں ڈٹھو تو ہن جی تمام پرجوش نمونے سے آجیاں تھی ناظرین جے پولس اج پجو بدھائن تھا پیا جے کے خاص خاص جے کے میڈیا ہاؤسز ان امریکا جا دنیا جا انہن جے کو پولس جے کے پجو جے کو دینو آہے تاں کے ان جے شاہ باخبر کیوں تھا پو پروگرام جے سلسلے کے اگتے ودھائوں تھا سی این این جو پول جے کو آہے جے کو سی این این اج کو میپ جاری کیا ہے ان مطابق 270 جے کے پجو ووٹ گھربلن پنجو قائم وے صدارتی امیدوار کے کھٹن لائے جڑے تا سی این این جے بقول 268 ووٹ جے کن اوے ہیلری کلنٹن جا پکا ہن جڑے تا ٹرمپ ڈونلڈ ٹرمپ کے 204 ووٹ پکا ملندا جڑے تا 66 ووٹ 66 ووٹ دے بارے میں ان جو چون یو ا تو اوے مقابلے میں آہن ہیں انہن میں ظاہرہ فلوریڈا نارتھ کیرولینا بیو انترہ جے کے سوئنگ سٹیٹس ہن اوے شامل ہیں واشنگٹن پوسٹ جے بقول تا ہیلری کلنٹن کھٹے چکی ا چھکان انہن ان کے 275 ووٹ جی لیڈ ڈنی آ جڈیں 215 ووٹن تے ہنن بیاریو آ ڈونلڈ ٹرمپ کے وڈی گالی آئے تے ہن وقت جکا فاکس نیوز آ جکا عام طور تے ریپبلکن پارٹی جی ترجمان جکو ہکڑو ادارو سمجھو جے تھو ان جے پولز مطابق بھی ہن وقت ہیلری کلنٹن جکا ہے وہ 48% جکا ہے ان جی فتح جا امکان جڈیں تے ڈونلڈ ٹرمپ جی فتح جا امکان 4% گھٹن ائی وہ 44% تے بیٹھل ہے وال اسٹریٹ جنرل جو پول تاں کے ڈیکھاریوں تھا وال اسٹریٹ جنرل 275 جے کن ووٹ جے کن وہ ہیلری کلنٹن کے کھاتے میں ودائن جڑے تا 215 ووٹ جے کن وال اسٹریٹ جنرل جو واشنگٹن پوسٹ جو سروے جو کو ہے وہ اساں کے لگ بھگ ایک جڑو نظر اچھے تھو بنی امیدوارن جا ایک جترائی ووٹ انہن بنی میں ڈیکھاریا ون ایل اے ٹائمز لاس اینجلس ٹائمز یقینی طور تے کیلیفورنیا جی اخبار ہے کیلیفورنیا ہارڈ کور ڈیموکریٹک ریاست ہے ان کے بقول تو ہیلری کلنٹن جا ہے وہ 352 ووٹ کھڑی جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہے وہ 186 ووٹ کھڑ یعنی لاس اینجلس ٹائمز جو وڈے مارجن تے ہیلری کلنٹن جی فتح جی گال کئی ہے بی بی سی جے پولز مطابق وہ جو فاکس نیوز جو پولز ہیں بی بی سی جا پولز ساگو اصل رزلٹ ڈکھارن تھا ہیلری کلنٹن جا ہے وہ ان وقت 48% ہے 48% ان کی فتح جا امکان جدہ تو ٹرمپ کی فتح جا امکان 44% ڈکھارا ویا انگریزی اخبار ہے یو کے جی امیرکا برطانیہ جی انڈیپینڈنٹ ان کے بقول تو ہیلری کلنٹن کے نیشنل لیول تے پول 47.5% ان کی فتح جا امکان جدہ تو ٹرمپ کی فتح جا امکان صرف 42.3% فلوریڈا جکا خاص ریاست آ جن میں ان وقت جکا ہے بیٹل گراؤنڈ اسٹیٹ سب کا ودیق سینسٹیو سب کا ودیق ڈیسیسو سمجھی وجے تھی فیصلہ کن ریاست سمجھی وجے تھی چھکان تو ان جا 29 ووٹ جے کن وہ جن پاسے بھی ویندا انہی جی فتح جا امکان ودی ویندا فلوریڈا جے اندر بھی جکو کل تائیں تاں کے سن ڈکھاریو سی ٹاس اپ تے ہوئی یعنی 45% بنی جا ہویا ہیلری کلنٹن جو مارجن اتے ودھیو ہے ہیلری کلنٹن اتے 46.8% تے بیٹھی ہے جن ٹرمپ صاحب 45.1% تے بیٹھو ہے انڈیپینڈنٹ جکا ہے اخبار یو کے جی برطانیہ جی اخبار وہ ان کے بقول 347 ووٹ جکو ہے وہ ہیلری کلنٹن کھڑی جدیں تو 191 ووٹ ٹرمپ صاحب کھڑی سکندو یہ مختلف جے تازہ سروے ہیں وہ تاں کھا بدھایا اسوں ہانے اچو تو ان سلسلے کے اگتے ودھائیں تھا ایڈوکیٹ شاہ بوستو صاحب اساں کے جوائن کیا ہے ان ٹرانسمیشن میں اچو تا ان سان گفتگو سائیں بوستو صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام بوستو صاحب یہ دنیا جہاں جا سروس بدھائیں تھا ہیلری کلنٹن کھٹے پئی تاں اچھا تھا سمجھو ہیلری کلنٹن دے کھٹن جا تے تمام کھنا چانسز ہیں 90% تے وہ چون تھا تے کھٹن جو امکان ہے خاص طور تے جو کو ہانے ریسنٹلی ایف بی آئی دے ڈائریکٹر جو کو یہ ای میلز دے حوالے سان جو کو نو اکڑو گراؤنڈ شاید بنجے پیو ہیلری دے خلاف تے دے خلاف انکوائری تھیندی ان میں بھی ان کے کلین چٹ ڈئی چھڑی ان ان کا پو جو کو ہیلری ہیز ایمرجڈ ویری پرومیزنگ پبلک اوپینین بھی لگے تو ہاں کافی سوئنگ تھو چھکن تو بہرحال مکھے ایکڑی گال چوندے ضرور
हिकिड़ो अजीब क़िस्म जो अहसास थो थिए त चवणु त न घुरिजे पर हक़ जी ॻाल्हि करणु ज़रूरी आहे। त ट्रम्प भली जा पोलिटिकली इनकरेक्ट हुजे ऐं वॉर मॉन्गर हुजे ऐं मिसोजिनिस्ट हुजे, औरतुनि जे ख़िलाफ़ु हुजे, मुसलमाननि मिनोरिटीज़ जे ख़िलाफ़ु हुजे, पर हिन में को शक कोन्हे त ट्रम्प खे इहो क्रेडिट वञे थो त हिकिड़ी बिल्कुलु नेगेटिव मीडिया कवरेज जे बावजूदु हिकिड़ो अहिड़ो वक़्तु हुओ जॾहिं तक़रीबन को मुंहिंजे ख़्याल में 20-21 कंटेंडर्स हुया हिन जे ख़िलाफ़ु, रिपब्लिकन वॾा वॾा जेके मतिलबु स्टैब्लिशमेंट जा रिप्रेज़ेंटेटिव्स हुया, जंहिंमें तव्हांजा बुश फैमिलीअ जो ऐं तव्हांजा जैक बुश हो फ्लोरिडा ऐं उनखां पोइ काफ़ी वधीक जिन जे बारे में प्रेडिक्शन्स हुयूं त उहे हिनखे हिन जो त को नालो ई कोन हो। गवर्नर जेको आहे मतिलबु नाला कोन था खणूं, बहरहाल तमामु खणा मार्को रूबियो जेके आख़िर वक़्त ताईं हुनसां लॻा रहिया, पर हुन सभिनी खे हुन हिकिड़ो नओं माण्हू जेको इस्टेब्लिशमेंट खां ॿाहिरि ऐं बज़ाहिर जेके हुन स्टेटमेंट्स ॾिनियूं या जंहिं क़िस्म जी स्टैंड पोइ वठे उहे अनपॉपुलर हुयूं। सो मां सम्झा थो त बहरहाल हिलरी खटी त वेंदी, हिन में को शक कोन्हे, पर ट्रम्प इहो ज़रूरु साबित कयो आहे त ऑल इज़ नॉट वेल इन अमेरिका। अमेरिका में चङो ख़ासो हिकिड़ो अहिड़ो तबिको पैदा थियो आहे जेको इन स्टेटस को जे पॉलिटिक्स खां बेज़ार आहे, जेको जेका ट्रेडिशनल डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन पिच आहे उन खां बिल्कुलु हाणे उहो अलॻि थियणु थो चाहे, छाकाणि त जेका बुश जी गवर्नमेंट हुई या जेका ओबामा जी गवर्नमेंट हुई, ॿिन्ही में जेके माण्हुनि जा बुनियादी मसाला हुया, ख़ासि तौर ते जेको ग्लोबलाइजेशन खां पोइ ऐं रोबोटिक टेक्नोलॉजी खां पोइ ऐं चाइना जे तमामु घणे इंफ्लुएंस जे करे जेके जॉब्स अमेरिका खां ॿाहिरि हलिया विया आहिनि ऐं उते हाणे बाक़ाइदे ग्लोबलाइजेशन जो जेको असरु आहे उहो बिल्कुलु। पर हिकिड़ी ॻाल्हि जेको ओबामा साहिबु जेको चयो हुयो त ही इज़ मिसफिट फॉर द प्रेज़िडेंसी, मतिलबु हुनजो जेको टोन आहे जेको उहो हिकिड़े ज़िमेवार मिसाल तौरु हुनजो जेको आहे एटमी प्रोग्राम जे बारे में त भई जापान पंहिंजो ठाहे छॾे, साउथ कोरिया पंहिंजो ठाहे छॾे, फलाणा पंहिंजो कंदासीं, नेटो सां असां नेटो जेको आहे पंहिंजो हुनमें पंहिंजो कोन था ॾियनि पैसा पुरा कोन था ॾियनि ऐं असां नेटो जा ख़र्चा बर्दाश्त कयूं था पिया, नेटो में हथु कढियो, यानी अमरीका जी सॼी जेका जेको दुनिया जे अंदरि जेका हुनजी तालुकात आहिनि मुख़्तलिफ़ मुल्कनि सां, स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप आहे ॿिया आहिनि, माना ट्रम्प उन सॼे खे मतिलबु इहे बयानबाज़ी सां वायलेट कंदो हुते, इहो त ज़िमेवार अंदाज़ न हुयो। हिस्ट्रीअ में अमेरिका मसलन मोनरो जे दौर में, प्रेसिडेंट मोनरो जे दौर में या फस्ट वर्ल्ड वॉर खां पोइ विल्सन जे दौर खां पोइ अमेरिका त दरअसल जेको हाणे इहे ट्रम्प चए थो उहो अमली तौर ते करे छॾियो हुयो। बिटवीन द टू वर्ल्ड वॉर्स वारो जेको दौर हुयो जंहिंमें वारसा जी ट्रीटी थी हुई ऐं जेको लीग ऑफ नेशन्स ठहियो हुयो इहो अमेरिका जो इनिशिएटिव हुयो, पर लीग ऑफ नेशन्स खे अमेरिकन कांग्रेस वेट ई न कयो, यानी जंहिं तख़लीक़ कई उन प्रेसिडेंट खे जेको सो अमेरिकन कांग्रेस हुनजी उन ॻाल्हि खे न मञियो त भई ठीकु आहे हाणे असांजो को वास्तो ई कोन्हे, इहे भली यूरोपियन वॉर्स जेके आहिनि, इहे इंपीरियलिस्ट वॉर्स जेके आहिनि, भली इहे पाण में विढ़ी मरनि, असां हिन में को इन में हिसो न वठंदासीं, असांजो को वास्तो कोन्हे, ऐं अमेरिका रिट्रीट करे वियो। ऐं 1929 खां पोइ वेंदे 1942 ताईं अमेरिका जेको आहे सो हिकिड़ो आइसोलेशनिस्ट मुल्क रहियो आहे, छाकाणि हाणे त इहो मुमकिन आहे, छाकाणि जॾहिं अमेरिका फस्ट वर्ल्ड वॉर में शामिलु थियो, ट्रीटी ऑफ वर्सायल थी, उनखां पोइ अमेरिका जर्मनी सां जेके बि पैक्ट्स थिया उन में जेके रिपेरेशन वॉर रिपेरेशन जूं ट्रीटीज़ थियूं त जर्मनी हेतिरो जेको आहे तावान भरे ॾींदो, उन में अमेरिका गारंटर हुयो, पर उनजे बावजूद बि अमेरिका ॾिठो त भई असांखे हाणे पंहिंजो सेकंड वर्ल्ड वॉर ताईं जेको बर्तानिया जो जेको इम्पलिस्ट जेको ताक़त हुई उहा पंहिंजा ते एग्ज़िस्ट करे पई, न उहो त डिक्लाइन ई हुई न, ठीकु आहे, उहो त डिक्लाइन खां अलावा जेको आहे एग्ज़िस्ट कोन बि करे। मां तव्हांखे ॿी ॻाल्हि सेकंड वर्ल्ड वॉर में जेकर ॿुधो, सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टालिन जे फॉर्म में जेको आहे सोवियत यूनियन बि हिकिड़ी पावर जे तौर ते इमर्ज करे आयो सेकंड वर्ल्ड वॉर ताईं, त इहे न हुयो जेको अॼु जो आहे त जेको अमरीका आहे जेको इंगेज आहे पूरी दुनिया जे अंदरि, न सिर्फ़ु जेको आहे अमेरिका में तव्हांजी ॻाल्हि सही आहे, इहो त बहस तमामु
तमाम तेजी से हाँ रूट्स पैदा कर वो अमेरिका जेके भी जंगन में हिस्सों वरतो आ चाहे वो अफगानिस्तान में होजन या चाहे इराक में होजन या उन पोस्ट इराक के वॉर्स थन था अमेरिका उनमें बुरी तरह जो सो नुकसान बर्दाश्त किया ट्रिलियंस ऑफ डॉलर जो लॉस थे अमेरिकन्स के इन जंगन करण जो को सबब ही को हो यो नैरेटिव तो हाँ दरअसल ऐसो कें हद तई यो नैरेटिव तो ओबामा भी एक्सेप्ट किया ओबामा भी ढो कॉशियसली सीरिया में तमाम लिमिटेड स्केल से इवन हाँ जो इराक में मोसुल में भी इन तमाम थोड़ी तादाद में अमेरिकन फोर्स एडवाइजर था कोठिन अफगानिस्तान में उन पुल आउट कर छो तो अमेरिका रिट्रीटिस मोड में तो अची वो इनमें कोई शक को ट्रंप जो चवे तो वो अमली तौर से अमेरिका में एंगेजमेंट्स ओबामा खत्म ना क्यों ना वो आज भी जो है मिडिल ईस्ट के अंदर ते तो मिसाल तौर तेहरान से वही एंगेजमेंट्स के थ्रू उन्होंने एक मुआहदो कयो छो कई मतलब कई ना इनके करे क्यों ना अमेरिकन्स दिठो तो सीरिया के अंदर जो है जदा पे जो हु वो रशिया वो ना रिएक्ट कयो सो यो और भी रुख तक बुधायो ता अमेरिका जो कंस्ट्रक्टिव इंगेजमेंट तो करे डिप्लोमेटिक ऑप्शंस तो गोले वो तो वरी गाल भी अलोंग विद अलाइज वो तो गाल वरी वो तो शिफ्ट आने कड़ी इन का पेरो अमेरिकन्स जो तो ईरान सां तो बाकायदे को होस्टाइल एक वॉर वॉर रिलेशनशिप हो ना अमेरिकन रिपब्लिकन गवर्नमेंट ये कंदिया रिपब्लिकन के बारे में यो थियो रा हे तो चवे बजाय हे तो चवे तो बजाय तवा प्यूटिन सां एकड़ी महादराई वाली सूरतहाल पैदा करे नुकसान बर्दाश्त कयो असा जो दुश्मन चाइना है तुम प्यूटिन से तालुकात बेहतर कर प्यूटिन जो कॉकेशन आसान यूरोपियन ट्रेडिशन से वाबस्ता है वाइट आ चाइना इज अ प्रॉब्लम उन चाइना के मैक्सिको के मैक्सिको मतलब लैटिन वही गाल ना जो रेसिस्ट अप्रोच से उन्होंने हुई पंजो जका है सही रेसिस्ट की है रेसिस्ट अप्रोच सा जका उन मा एकरी गाल बीक ताके क्या ना ना मा मुजी गाल तो पूरी करन जो जका रेसिस्ट अप्रोच सा उन जको डॉक्टर आंदी हुई पंजो क्लेश ऑफ सिविलाइजेशन जी वो उन पॉइंट ऑफ व्यू संग लाए थो ना तो वो असा जी पंजो सिविलाइजेशन जो मानु आ असा जी जको रेस जो मानु आ वाइट आ हो आ पर यही गाल तब यही गाल तो जको अमेरिकन्स कंदा रहया ना भला अर्बन के छोटा मोचड़ाणन नता एक्सेप्ट कन उनकी इजराइल के छोटा बचाएन वो भी तो रेसिज्म है इजराइल की इजराइल जो ज़ायनिस्ट स्टेट के बचाण है वो छा उनमें कोई डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल इन्वॉल्व है कड़ो को कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल इन्वॉल्व उनमें तो सीधो सौ एकड़ो जो सिमाइटिक जो कल्चर है जो हिस्टोरिकल एफिनिटी है क्रिश्चैनिटी की जो ओल्ड टेस्टामेंट है बाइबलिक ट्रेडिशंस की उनके तो कें तरीके से किथे ना किथे मेंडिंग था कन फेंस की बे तरफ वो मुसलमानन के अरबन के बिल्कुल वो अलग था समझन उनके टेररिस्ट था कोठन जड़े तो ये जेके भी फोर्सेस आए ने इन सबनी के अरबन के टेररिस्ट जिसो 9/11 का पोजी कहानी आ उनका पेरे अरबन के कोटे स्कोर अमेरिका जी जेका अरब उनका पेरे अमेरिका जा लाडला होया असा तवा जड़ा मानो जता इंपीरियलिस्ट जेके डायनेस्टीज हुयो जेके जनरल्स होया डिक्टेटर्स होया उहे उन लाडला होया कोल्ड वॉर के दौरान अरबन के तुम पोचड़ा आया जेके भी चार पंज वॉर्स थी अरब इजराइल जो सभी में इजराइल की जो फतेह की जो सबब आ वो अमेरिकन सपोर्ट हुई 1948 का वी वे ती हे जो लास्ट वॉर थी 2007-2008 में गजा में जो बॉम्बिंग कई तो थ्रू आउट अमेरिका तो उनके बिल्कुल हर साल 2.5 मुस्लिम वर्ड्स के उन छा थियो उनका पोरी अचियो ता जो ये जो को प्रेसिडेंट चादस नालो इजिप्ट वालो जो को वो वरी अचियो जनरल सीसी वो अमेरिकन सपोर्ट सा अचियो छा थियो इन प्रैक्टिकल टर्म्स तो वही थियो जो को बुश कयो दसो ना प्रैक्टिकल टर्म्स की वो तो ता इंटरनल मसला ना वो ता इंटरनल मसला की निकली भाई ठीक है इस्लामिस्ट होयो कुछ भी हो पर इलेक्टेड तो होयो ना प्रेसिडेंट जगह हटाए जो वही वही पाकिस्तान वाली कार वही उत भी फौजी वेठा वो रिप्रेशन था कन हजारे मानू आज जिनके मारियो उन्होंने हजारे मानू जेलन में पियान इजिप्ट में तो अमेरिका जा जेके ये फेजेस आन हिस्ट्री में एम्पायर्स जेके हैं वे रीबैलेंसिंग वरी कंदियो आन पांजो एग्जॉस्ट करे पांजा रिसोर्सेस वरी दे रिट्रीट वरी दे ट्राई टू यू नो री स्ट्रेंथन देमसेल्फ अमेरिका इन वक्त मोर देन 30-40 trillion dollars की कर्जाई आ अमेरिका में जो सो इन वक्त वे वो प्रॉब्लम है ग्लोबलाइजेशन का उत
जो लेबर जो मार्केट है वो एक प्रेशर में आयो है जेका या ओपन डोर पॉलिसी जेका है फ्री ट्रेड जेका रिजीम है वो हाने इनन के बाइट थी करे उनका पो रोबोटिक्स जे करे मशीन जी अचने जे करे हाने जी ये जो ड्राइवरलेस गाड़ियों दा ठाइन अमेरिका जो तमाम वडो जो को लेबर मार्केट है वो उनमें ड्राइवर हाल में नफी साउथ भाई साहब लाइन ते आए अच्छा सो हाँ अमेरिका जहाँ बेताशा जे तक हजार की तैदाद में जॉब्स क्रिएट थी वो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में थी ड्राइवर्स ये जो कन था ड्राइवरलेस गाड़ियों पैदा कन या उबर जो पैदा थी उबर तो ड्राइवर हल हाँ पर यह अगत में अगत हली या ड्राइवरलेस था कन ये अगत हली ये रेवोल्यूशन्स था अचन टेक्नोलॉजी जहाँ उनको लेबर से उनकी इम्प्लॉयमेंट मार्केट से असर तो पवे उन अमेरिका तैयार को अना तेजे करण जो उन जो बैकलैश तो पई जाते आए यो तो वर्ल्ड वाइड फिनोमेना है ना छोड़ो अमेरिका न तो करे उन सा गड वेस्ट वेस्ट जो को है पूरो जो को है उन जे अंदर खास तरह जो को यूरोप आ उन जे अंदर जो को ही ब्रेग्जिट शुरू थियो आ उन जे अंदर जो को यो जो को ता सो ग्रीस जो बार खान का इंकार करण ते जो को प्रॉब्लम थियो आ तो यो तो प्रॉब्लम वर्ल्ड वाइड थिनो तो वने यो तो ता ता जा जे के पुराना पावर्स होया इकोनॉमिक है मिलिट्री पावर्स होया वे हाने डिक्लाइनिंग फेज में अची वे yes. हाँ तुम इकोनॉमिक जो पावर आ वो शिफ्ट थो एशिया पैसिफिक रीजन में तेज कर बी फिनोमिना है पर उन बावजूद भी ये मुल्क वो घट में घट डेमोक्रेटिक स्टेबिलिटी जो तो अजा तीन जो दुनिया में जो बैलेंस है वो तो अजा तक रखी वेठा घट में घट पाँ मुल्क में इन डेमोक्रेसी है सो हाँ जो ट्रंप वाली जो हि इलेक्शन है यहाँ बजात खुद एक इंडिकेटर है अमेरिका हाँ एक बे नफ्सियाती जो स्टेट जो शिकार आ अमेरिका इज़ नॉट हैप्पी विद द स्टेटस को पॉलिटिक्स इमिग्रेशन जो मसलो थी वो गन कंट्रोल जो मसलो थी वो तुम क्लाइमेट चेंज थी वही तुम सीरियन रेफ्यूजीज थी वह एबॉर्शन जहाँ इशू थी वह ये सब जो वरी एक नए पर्सपेक्टिव से हाँ डिस्कस थे उसे हाँ गन कंट्रोल यो सेकंड अमेंडमेंट में वक्फो ठाँ वक्फे का मोटी चीज इशूज अमेरिकन पॉलिटिक्स के अंदर इन भेर डिस्कस थो तुम गाल इंटरनल उनका प्रॉब्लम सोसाइटी जहाँ उनमें जो है ये इमिग्रेशन के बारे में औरतन के बारे में गन कंट्रोल के हवाले से या जो खुद ओबामा केयर से जो तमाम वही तनकीद कई है कैंपेन के दौरान ट्रंप साहब उनके हवाले से टैक्स सिस्टम के हवाले से भी तमाम वो डिबेट हलो हिलरी क्लिंटन जो अस मिडिल क्लासेस से क्यों उनको ख्याल हो तो अमीर का घट टैक्स कर वो मोटी अच्छी इन्वेस्ट कन वो जो इंटरनल उनकी सोसाइटी जहाँ इशूज डिबेट के अंदर डिस्कस थे उनते गुफ्तु कदासू नाजरी वो वक्फो वापस अच्छी प्रोग्राम करते हो वेलकम बैक नाज़रीन अचो तो प्रोग्राम के सिलसिले के अगते बधायूं गुफ्तगू कयूं था अमरीकी चूंडन के हवाले से अचो तो उन सिलसिले के अगते बधायूं शाह वस्तो साहब जो सीनियर तर्जनगार से गड अचो तो उनसे गुफ्तगू के अगते बधायूं जी वस्तो साहब ही जी तुम गाल कई तमाम इंपॉर्टेंट जैसे बर्नी सैंडर्स रेस में हो उन वक्त जो हो 1% ए 99% जो बहस हलो पे तमाम वो यूथ जो उनकी सपोर्ट में निकरी आयो ए लगो पे तो जो डेमोक्रेटिक पार्टी की इस्टेब्लिशमेंट आतर मौक लगो तो शायद वह भी रिपब्लिकन पार्टी की इस्टेब्लिशमेंट वागू लुढ़ंदे नजर आई असतर जहन से जो है बाकी सीरियस लेवल जो थ्रेट जो हिलरी क्लिंटन की कैंडिडेसी के बे तरफ जी ट्रंप की गाल क्यों तो हू भी जो जै बिल्कुल जो रिवायती जो नैरेटिव आ रिपब्लिकन पार्टी जो उन्हीं का घड़ो अगत निकरी जो खेलो नैरेटिव जो ट्रंप जो आ वो रिपब्लिकन पार्टी की जो एस्टेब्लिशमेंट आ उनके लोढ़ में कामयाब थी तो जो इशूज इन सोसाइटी जहाँ उन्हीं तो गैप जो वध्य बिन्हीं पार्टियों के विच में जो मानू आको वो बिन्हीं जो फॉर्मुलेटेड जो पोजिशंस उ हाँ मानू कबूल ना कन जो ट्रंप जो उनमें खास तरह पैदा किया वो बिन पास तो ट्रंप जो उनमें जो इथनिक डिवाइड आ
हुन जेको इहो वाइट ऐं पंहिंजो हुनखे जेको आहे ट्रंप शार्पिन कयो आहे, उहो चए थो मेक्सिको सां बि इहे करे छॾियो, उहो चए थो हिननि खे जेको आहे चाइनीज़ खे हीअं करे छॾियो, उहो चए थो मुस्लमाननि खे हीअं करे छॾियो, हिकिड़ो उन ते हुन फोकस कयो। ॿियो जेको आहे ॿिए तरफ़ बर्नी सेंटर्स जेको आहे रिच ऐं पुअर जी जेका डिवाइड आहे 1% वर्सिस 99% जेको उहो खणी आयो, उहे ॿई ॻाल्हियूं जेको आहे बिल्कुलु ईअं माना ईअं जीअं थोक जे हिसाब सां विकबियूं आहिनि न सोसाइटी जे अंदरि, बाक़ाइदा उहो बाए कयूं वियूं। ॾिसो मां इतफ़ाक़ सां उते हुयुसि, मां जॾहिं अहिड़े क़िस्म जा डिस्कशन प्राइमरी जॾहिं हलनि पियूं त उते मां काफ़ी माण्हुनि सां डिस्कस बि कयो। एक्चुअली छा आहे त अमेरिकन्स जेके आहिनि उन्हनि जे अंदरि तव्हां जेकॾहिं वेही तव्हां उन्हनि खां जेकॾहिं डिस्कस करे पुछंदव त जेको आम अमेरिकन आहे उहो को हर भरो एॾो डिस्टर्ब कोन्हे। हे दरअसल सेक्शन्स आहिनि जेके ख़ासि तौर ते जीअं ब्लू कॉलर जेको वाइट ब्लू कॉलर जेको ख़ासि तौर ते न्यू इंग्लैंड जो जेको वोटर आहे उहो बिल्कुलु ख़ुशि कोन्हे, छाकाणि त उन जा जीअं मां पहिरियों ॿुधायमि तव्हांखे त उनजो कंपेटिटर पैदा थियो आहे चाइना, उहे सॼा फैक्ट्रीज़ वञनि पियूं बंदि थींदियूं, माण्हुनि जा जेको आहे सो जॉब्स ख़तरे में पइजी विया आहिनि। ॿियो जेको आहे उते त जेके हिकिड़ा कंज़र्वेटिव सेक्शन्स आहिनि ख़ासि तौर ते जेके प्रो एंटी अबॉर्शन आहिनि, एंटी एल जी बी टी ॿिया आहिनि, वरी जेके चवनि था त प्रो एबॉर्शन हुजे ऐं प्रो एल जी बी टी हुजे। हाणे इहे हिकिड़ा सेक्शन्स आहिनि पर उहे उन सेक्शन्स जे पुठियां चङो ख़ासो हिकिड़ो पूरो ईअं खणी चओ त वोटर वेठो आहे जेको उनखे साइलेंटली सपोर्ट थो करे इन्हनि सभिनी सेक्शन्स खे। लीडर्स जेके आहिनि उहे मुख़्तलिफ़ फ़िक्र खे या मुख़्तलिफ़ आइडियाज़ जेके हिस्टोरिकली वेस्टर्न सोसाइटीज़ में असां ॾिसंदा आहियूं उहे मुख़्तलिफ़ ईअं खणी चओ त इंट्रेस्ट ग्रुप्स आहिनि जेके पंहिंजा पंहिंजा उन्हनि आइडियाज़ जे बेसिस ते जीअं असां वटि जीअं थिए थो त हिकिड़ी मुल्क जी पॉलिटिक्स लाइ हिकिड़ो स्पेस आहे न, उते वधीक स्ट्रक्चर्ड आहे, उते मतिलबु जेको नैरेटिव आहे वधीक स्ट्रक्चर्ड आहे। मतिलबु तव्हांखे उते जेको आहे सो प्रो गन जेका लॉबी आहे उनजो हिकिड़ो ठीकु ठाकु क़िस्म जो पंहिंजो असरु आहे। उन खां पोइ हिकिड़ी चङी सेकंड अमेंडमेंट जंहिंखे ॾिसो इकनॉमिस्ट जेको आहे उतां जो उहो हिकिड़ा उहे आहिनि जेके चवनि था त रेगुलेटरी तव्हांजी मार्केट इकॉनॉमी हुजे, फ्री इकॉनॉमी जेका आहे तव्हांजी उहा फेल वई, ऐं टैक्सिस जे मामले में चवनि था त टैक्स जेके आहिनि सो 1% रिच जेको आहे उनखे वधीक टैक्स कयो ऐं जेको हेठि वेठा आहिनि उन्हनि खे तव्हां रिलीफ ॾियो, ऐं बल्कि उनजे अगेंस्ट वरी हू जेको आहे थो चवे त न तव्हां मथे जेके वेठा आहिनि उन्हनि खे टैक्स जो ब्रेक ॾियो त जीअं उहो रीइन्वेस्टमेंट कंदो जेको पुराणी पॉलिसी आहे। त हाणे इन सां छा थो थिए त अमेरिका जी जेका तव्हांखे जेका पिक्चर थी मिले उहा पिक्चर का हिकिड़ी यूनिफाइड पिक्चर न आहे पर कंपोज़िट पिक्चर आहे, मुख़्तलिफ़ क़िस्मनि जा उन में व्यूज़ आहिनि जेके मिलिटेटिंग व्यूज़ आहिनि, कंफ्लिक्टिंग व्यूज़ आहिनि। तंहिंजे करे अमेरिका जी जेका सियासत आहे उनखे तव्हां हिकिड़े कंहिं इलेक्शन में नथा ॾिसी सघो, तव्हां उनखे प्रोग्रेसिव हिस्टोरिकल फेज़ में ॾिसंदव त अॻे सिविल राइट जो जेको इशू हूंदो हुयो कारनि खे वोट ॾियण जो त खणी हक़ु मिलियो हुयो पर जेके ॿिया उनजा सिविल राइट्स हुया उहे न हुया, आहिस्ता आहिस्ता उन मां निकिती अमेरिका। उनखां पोइ काफ़ी वक़्तु एबॉर्शन जो सिलसिलो जेको आहे सो उन ते प्रो एबॉर्शन जेको हिकिड़ो व्यू हुयो अमेरिका में ॾाढो मज़बूत हुयो, इवन सुप्रीम कोर्ट जा जजिस बि जेको आहे सो उनखे न पिया मञनि, ऐं उनखां पोइ आहिस्ता आहिस्ता उहो बि उन में बि चेंज आई। हाणे तमामु घणियूं स्टेट्स आहिनि जिते एबॉर्शन जेको आहे सो लीगल आहे, ऐं उनखां पोइ अहिड़े तरीक़े सां गेज़ जे बारे में उते पहिरियों तमामु घणो हिकिड़ो सख़्तु हिकिड़ो रिएक्शन ऑफ सोसाइटी में, हाणे उते गेज़ जे लाइ बि लेजिस्लेशन थी वई आहे, इवन सेम सेक्स मैरेजिस बि तव्हां करे सघो था। त इहे जेके बि इशूज़ आहिनि अमेरिका जा इहे अकॉर्डिंग टू द कंटेम्प्ररी लिबर्टेरियन पार्टी जेको प्रेसिडेंट उहो पुराणा जेके अमेरिकन जेको हिकिड़ो क्लास हुयो जेको जेको लिबर्टी माना त जेको स्टेट स्मॉल स्टेट मिनिमम स्टेट जो रोल आहे उनखे जेको आहे उहो जेको बेंजामिन फ्रैंकलिन खां वठी थॉमस जेफरसन खां वठी जेको उन्हनि जो हिकिड़ो लिबर्टेरियन अमेरिकन, छाकाणि त अमेरिका जॾहिं सोशली कंज़र्वेटिव छाहे त सोशली पंहिंजो हू आहिनि न दे आर नॉट कंज़र्वेटिव न उहे लिबरल्स लिबरल आहिनि पर उहे लिबरल आहिनि पंहिंजो हिन टर्म में पॉलिटिकली लिबरल आहिनि
पॉलिटिकल टर्म्स सोशल टर्म्स में लिबरल आहिनि, इकोनॉमिक टर्म्स जे अंदरि हू पंहिंजो हू आहिनि, हू बि चवनि था त रिच खे टैक्स न ॾिसो न रिच खे टैक्स न कयो। ॿ स्ट्रीम्स आहिनि जेके कंज़र्वेटिव जेको माइंड आहे, इकोनॉमिकली कंज़र्वेटिव आहिनि, लिबर्टेरियन, जेके ॿई कैपिटलिस्ट आहिनि, ॿई प्रो कैपिटलिस्ट आहिनि। पर जेको लिबर्टेरियन जेको ट्रेडिशन आहे उन में गवर्नमेंट, स्मॉल गवर्नमेंट ऐं स्टेट जे अगेंस्ट सोसाइटी ऐं सिटीज़न जा राइट्स जेके आहिनि उनखे वधीक तरजीह था ॾियनि। उनजो बैकग्राउंड इहो आहे त अमेरिका में स्टेट जेको आहे, छाकाणि त ब्रिटिश पहिरियों एम्पायर हुई, ब्रिटिश उते तमामु घणो सप्रेशन कयो, माण्हुनि खे हथियार खणणा पिया, उनखां पोइ वरी सिविल वॉर लॻी। हीउ जेको माण्हू हाणे पंहिंजो हिकिड़ो ॿियो पायो साईं, हीउ जेको चवनि था त फॉरेन पॉलिसी जे पॉइंट ऑफ व्यू खां वॾो हिकिड़ो हुयो, छा अमेरिका जहिड़े मुल्क जे लाइ इहो पॉसिबल आहे त ट्रंप अचे ऐं उहो चए त भई मां जेको आहे पंहिंजो नेटो वेटो सां मुंहिंजो को वास्तो न आहे ऐं मां उहे एग्रीमेंट्स जेके आहिनि उहे उनखे फॉलो नथो कयां। साईं ॾिसो त कंहिं सोचियो हुयो त ओबामा जेको आहे सो ईरान सां तालुका ठीकु करे छॾंदो अमेरिका जा, पर या कंहिं सोचो पर तव्हां ॾिसो ओबामा पहिरीं कैंपेन में, ॿी कैंपेन में 8 साल पूरा थिया हुयसि, ग्वांटानामो बे बंदि न करे सघो, बार बार चए पे पे कैटेगरिकल क्लियर वर्ड्स में चए पे त मां इहा बंदि कंदुसि, पहिरीं कैंपेन में चई उहो हिकिड़ो ॿियो बहस आहे, उन में कोर्ट जा डिसीशन बि आहिनि, उहो हिकिड़ो ॿियो बहस आहे उनमें उनजो। पर जेके मेजर ब्रेक थ्रू हुया ओबामा जा, क्यूबा सां तालुका त ठीकु कई ऐं ईरान, मतिलबु एग्रीमेंट न हुया न जंहिंजे अगेंस्ट वियो, हुते त नेटो सां तव्हांजा एग्रीमेंट्स थिया पिया आहिनि, मिसाल तौरु तव्हांजा सऊदी अरब सां साउथ कोरिया सां एग्रीमेंट थिया पिया आहिनि, तव्हांजा जापान सां एग्रीमेंट थिया पिया आहिनि एज़ अ वर्ल्ड पावर, जेको नेफ्टा जो जेको एग्रीमेंट आहे जंहिंमें कैनेडा, जेको क्लिंटन ते काफ़ी तनक़ीद बि कई आहे न, जेको नेफ्टा जो पुराणो एग्रीमेंट आहे जंहिंमें कैनेडा, मैक्सिको, अमेरिका, उहो बि त एग्रीमेंट आहे क्लिंटन जे दौर में थियो, उहो जेको आहे तव्हांजो आहे बेसिकली इकोनॉमिक ब्लॉक आहे, ठीकु आहे न, ट्रेडिंग एंड कमर्शियल ब्लॉक आहे, त उन मां उनखे बि त ख़तमु करणु चाहे थो ट्रंप, यस, ठीकु आहे। ऐं साॻे तरीक़े सां हिलरी जेको आहे सो इहो जेको ट्रांस पैसिफिक जेको ट्रेड अलायंस जेको आहे उनजी हालांकि माईअ नेगोशिएट कयो आहे, उहो जेको थियो आहे हाणे उन ते उहा हाणे चए थी मां इनखे जेको आहे सो वेट न कंदसि, छाकाणि त अमेरिका बि हाणे आहिस्ता आहिस्ता नेशनलिस्ट ऐं इंट्रोवर्टिव हिकिड़े जेको आहे सो फेज़ जो शिकार थींदो वेंदो, छाकाणि त पूरी दुनिया में हाणे इहो हिकिड़ो नओं प्रॉब्लम क्रिएट थियो आहे ग्लोबलाइज़ेशन जे करे, छाकाणि त ग्लोबलाइज़ेशन हाणे डोमेस्टिक मार्केट्स खे जेको आहे सो हिट थी करे, जेसि ताईं अमेरिकन्स खे ग्लोबलाइज़ेशन जो फ़ाइदो हुयो, जेसि ताईं अमेरिकन्स ग्लोबलाइज़ेशन जो टेक्नोलॉजी जे हवाले सां ऐं उनखां पोइ इन्वेस्टमेंट जे हवाले सां पूरी दुनिया जो पैसो जेको अमेरिका में अची वियो, अमेरिका दबाए जेको आहे सो सस्ती उनखे जेको आहे सो दुनिया जो कैपिटल आहे उहो मिले पियो, उनजी जेका कॉस्ट हुई तमामु थोरी हुई, अमेरिका इंजॉय कंदो रहियो। उन खां पोइ हुते जेको इहो बूम आयो .com रेवोल्यूशन जेको आयो ऐं उन खां पोइ बाद में वरी हाणे जेके इंटरनेट रेवोल्यूशन आयो, इहे सभई ग्लोबलाइज़ेशन जा फ़ाइदा अमेरिकन वरिता। हाणे हाणे पर हाणे चाइना जे पैदा थियण जे करे, चाइना जे इकोनॉमिक ऐं ट्रेडिंग पेनिट्रेशन जे करे अमेरिका खे हाणे इहो जेको प्रॉब्लम आहे त कहिड़े तरीक़े सां जॉब्स बचन। ही पंहिंजो नफ़ी साहूद भाई साहिब हलाइनि था। अस्सलाम वालेकुम नफ़ी साहूद भाई साहिब। वालेकुम। नफ़ी साहूद भाई साहिब, आप 45th प्रेसिडेंट आप इलेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे अमेरिका के अंदर, क्या मंजरनामा है, कुछ अपडेट करेंगे हमारे नाज़रीन को पाकिस्तान के लिए? बिल्कुल, इस वक्त पूरे मुल्क में इंतखाबात का समा है और कहा जा रहा है कि जगह जगह बड़ी बड़ी लाइनें हैं, लोग वोटिंग के लिए बड़ी तादाद देखते हैं और समझे जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के लिए भी काफी पुरजोश लाइनें हैं, जिसमें कैंप है वो बड़ा कॉन्फिडेंट महसूस कर रही है क्योंकि उनका हल है कि फ्लोरिडा, पेंसिल्वेनिया, नॉर्थ कैरोलिना, ओहायो, ये जो स्विंग स्टेट्स हैं उनके बारे में वॉशिंगटन डीसी के अंदर क्या अपना राय पाई जाती है? दोबारा पूछिएगा। फ्लोरिडा, पेंसिल्वेनिया, ओहायो, नॉर्थ कैरोलिना और इस तरह की जो दूसरी स्विंग स्टेट्स हैं उनके बारे में क्या पेशन गोईयां जा रही हैं वहाँ पे? Yes.
फ्लोरिडा के बारे में अभी बहुत कबलज वक्त है, यहाँ पर अभी सिर्फ 11:30 बजे हैं, तो कुछ पता नहीं चल रहा है वहाँ क्या होगा। लेकिन कल रात तक जो जायजे थे उसके मुताबिक हिलरी का कैंप बहुत पूरे एतमाद था कि फ्लोरिडा को भी ले जाएंगे। बल्कि बताया जा रहा है कि उनकी इस वक्त जो है वो बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल रहे हैं और वो बहुत पूरे एतमाद हैं। अच्छा, ये जो अपना जो वोटर जिसको अपना मोबिलाइज किया था बर्नी सैंडर्स ने, यूथ वोटर जो बिल्कुल बहुत ही अपना एग्रेसिवली जो है वो बर्नी सैंडर्स के रैलीज के अंदर उसके अंदर प्राइमरीज में आ रहा था, उसका भी कोई अपना हिलरी को फ़ायदा पड़ते देखा जा रहा है कि उसका कोई उसको फ़ायदा पड़ रहा है कहीं पे? वो यूथ वोटर निकला है, उसकी कोई सपोर्ट बेस उस हवाले से देखी जा रही है? बनी भी बहुत ज्यादा जो तादाद है लोगों की वो अब हिलरी क्लिंटन की तरफ जा रही है, और एक वजह तो ये भी है कि बर्नी सैंडर्स खुद निकले और उन्होंने अच्छी खासी कैंडिडेटिंग की हिलरी के लिए, जिसके बाद उनके वोटर्स को ये बात समझ में आने लगी कि अगर वो डोनाल्ड ट्रंप को नहीं रोकेंगे तो मुल्क के लिए बहुत बुरा हो सकता है, और इसलिए उन्होंने जिसको लेसर ऑफ द टू इविल ये समझकर हिलरी की तरफ आ गए हैं। तो बर्नी तो काफी हद तक हिलरी को बाएं बाजू की तरफ धकेलने में कामयाब रहे हैं, और नजर आता है कि नौजवान जो वोटर्स हैं जो पहले हिलरी की कैंप में नहीं थे वो अब अच्छी खासी तादाद में उनकी तरफ जा रहे हैं। अच्छा, ये जो पहली मर्तबा अमेरिका की हिस्ट्री के अंदर पहली मर्तबा एक औरत प्रेसिडेंट बनने जा रही है, कुछ ख्वातीन के अंदर कुछ इस तरह का जोश व खरोश नज़र आ रहा है वहाँ पे कि वो एग्रेसिव हों, पुरजोश हों कि कोई एक औरत जो है इतने सालों के बाद प्रेसिडेंट बनने जा रही है? असल में आपको हैरत होगी कि ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ औरतें काफ़ी ताकतवर हैं, अच्छी पोजीशंस में हैं, और नौजवान ख्वातीन ने वो स्ट्रगल नहीं देखा है जो उनसे ज़्यादा उम्र की ख्वातीन ने देखा है, लिहाजा वो इस कदर एंथुजियास्टिक नहीं नज़र आती हैं कि उनके लिए कोई इतना नयापन नहीं है इस बात में कि कोई खातून इलेक्ट हो रही है अमरीका की पहली सदर। आप खेल में हैं कि एंगेला मर्कल हो या फिर थेरेसा मे हो, ये यूरोप की अभी ताकतवर खवातीन हैं, एक वाइस चांसलर हैं, एक नई बरतानिया की वजीर आजम बनी हैं, तो मेरे ख्याल है मगरब अब इस बात से इतना ज्यादा मुतासर नहीं है कि एक औरत को सदर चुना जा रहा है। वो हिलरी को एक इंसान की हैसियत से, एक शख्स की हैसियत से पहले देखते हैं और बाद में खातून की हैसियत। लेकिन मुझे याद है कि इस इलेक्शन के अंदर या पिछली इलेक्शन के ओबामा के दोनों अदवार के अंदर यह बहस तो चलती रही अमेरिका के अंदर के वेजेस के हवाले से, औरत को और मर्द के वेजेस बराबर अभी तक नहीं है कितनी जगहों पे, तो ये फर्क तो बारा। लेकिन एक चीज फर्क तो है वहां पे भी है हिलरी के बारे में जो तासर है वो ये है कि वो ज्यादातर एक एस्टेब्लिशमेंट की कैंडिडेट है, उस तरह से उम्मीदें उनसे वाबस्ता नहीं है जिस तरह शायद बर्नी सैंडर्स के साथ होती है, और हालांकि ये तनख्वाहों को बढ़ाने की बात करती रही हैं, लेकिन वो असल में कितनी कोशिश करेंगी कि ऐसा मुमकिन बनाएं इसके बारे में अभी तक लोग काफी हद तक वो कन्विंस नहीं। अच्छा, ये जो हिलरी क्लिंटन का जो अपना बर्नी सैंडर्स का जो मौकफ था वो यूथ लोन्स के हवाले से, वेजेस के हवाले से और टैक्सेस के हवाले से, आपके ख्याल में हिलरी बीइंग अ प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स उस बर्नी सैंडर्स की एजेंडा को कितने हद तक वो कर पाएंगी या करने के लिए ख्वाहिशमंद होंगी? ये अब डिपेंड करता है कि उनको कितना फ्री हैंड मिलता है। आप खेल में है कि ओबामा का जो दौर गुजरा 8 साल बड़े मुश्किल गुजरे इस वजह से कि उनके हाथ से तकरीबन जो है हाउस निकल गया,
और सेनेट भी जो है वो उन्होंने खो दिया. अब बहुत डेमोक्रेट्स सेनेट को वापस ले लें, हाउस की उनको तवक्को नहीं है. लेकिन अगर सेनेट रिपब्लिकन्स के हाथ में हुआ और डेमोक्रेट्स के हाथ में, सेनेट अगर डेमोक्रेट्स ले गए फिर भी हाउस रिपब्लिकन्स के हाथ में होगा, जिसकी वजह से सोचा जा रहा है कि ग्रिडलॉक जिसको कहते हैं वॉशिंगटन में वो जारी रहेगा. लिहाजा हिलरी के लिए मुश्किल होगा कि वो तमाम चीजें जो कि वो कहती रही हैं अपनी स्पीचेज में उसको मुमकिन बनाए. अच्छा, दोनों उम्मीदवार जो है इलेक्शन के नतीजे न्यूयॉर्क में देखेंगे या डिफरेंट जगहों पे उन लोगों ने बंदोबस्त किया हुआ है? इस वक्त ट्रंप हेडक्वार्टर्स और क्लिंटन हेडक्वार्टर्स दोनों न्यूयॉर्क में हैं. लिहाजा समझा जा रहा है कि आज रात से जब काउंटिंग शुरू होगी रात को 11 बजे से, कल सुबह को मेरे ख्याल है कि 3 बजे तक तवक्को की जा रही है कि बुध की सुबह न्यूयॉर्क से ऐलान होंगे कि कौन जीता है. बड़ी मेहरबानी, विश यू ऑल द बेस्ट. उम्मीद है कि आप जो है जो इस सारा सिलसिला है उसको ज़ाहिर है एज ए जर्नलिस्ट देख रही होंगी और हम कोशिश करेंगे कि आपका दोबारा भी टाइम ले सकें. बड़ी मेहरबानी आपकी. सही वॉशिंगटन डीसी का हालवाल था बुधा तो औरत जो असट यो पे दफो अमरीका की तारीख थे पी रकम थे पी औरत अमरीकन्स के गाल जी परवाह ना है बकौल नफीस साउद भाई जो समझा तो खैर नफीसा की गाल सही आ तो यूरोपियंस इन मामले में थोड़ा अगते हैं पर मुझे ख्याल में वो हिस्टोरिकल इवेंट आ इनमें यकीनन मतलब ब गाल इंपॉर्टेंट आज एक 80 साल का पे गाल है तो हिलरी क्लिंटन जन ये सो सिलसिलो किया लगे ये तो तमाम वही कैंपेनिंग कई है उन 80 साल में मैं तक चवान पो तो जो ये पे दफो आज जो एकड़ी पार्टी थर्ड टाइम जो प्रेसिडेंट चूनी थी जैसे हिलरी खटे थी यो 84 ईयर्स का ये थो जो एकड़ी पार्टी वरी टों दफो इलेक्शन खटी है उन वरी इो भी रिकॉर्ड आगन बफा थो रेगन जो टों दफो बुश थो बफा रेगन खटो रेगन जो नायब सदर बुश सीनियर वो पे दफे खटे वो बे दफे हराय क्लिंटन का बुधा तो ना ये रिसेंट हिस्ट्री एटीज की गाल रेगन बई दफा खटो बुश उन नायब सदर हो पर मां किथे पढ़ी हुई ही रिसेंट ही गाला ना यू आर राइट बुश आयो हो हां पर पु मुझे ख्याल में वेरी रेयर आ हां थर्ड टाइम जो को अचे तो यू आर राइट बुश आयो बुश का पोरी क्लिंटन खटो क्लिंटन पोरी खटियो ब दफा और का पोरी मां अना एकडी भी गाल तांग बताया तो मां बार-बार या कहिया जकने फ्लोरिडा रो जो को मिसेप थियो 2000 जे चुनन में न थे हा तो मां समझा तो क्लिंटन का वी अज की तीन डेमोक्रेट्स की जहाँ गवर्नमेंट आ वो कंटिन्यूसली जारी रहा हि जो गाल पा बुधूँ था ना रिपब्लिकन्स लाइ ढो दुख तो वे तो डेमोग्राफी जी जी चेंज थे थी औरतन के राइट्स की गाल कन था पा लैटिनोज की गाल था कन इमिग्रेंट्स की गाल था कन ए यूथ की गाल भी था कन औरतन की गाल भी था कन तो रिपब्लिकन पार्टी जो वोट बेस जो को वो डे बाय डे डाडो नेरो थी दो थो वने ये गल त सही छ कण त हाने हे कोशिश पूरी था कन त जो अमेरिका जो जो पुरानो ग्रैंड ओल्ड पार्टी जगह कोठींदा रहन के रिपब्लिकन पार्टी के इन के उन जी जका पुरानी जका एसेंस आ उन के बचाए जे तो ये जो को वाइट एंग्लो सैक्सन अमेरिकन आए उन जे इंटरेस्ट के जो को सो बचाए जे कैपिटलिस्ट वैल्यूज जो फ्री मार्केट जो अमेरिका में दुनिया में अमेरिका की जहाँ डॉमिनेशन आ उन तरीके से इंश्योर करण पर ताजी गाल सही है वक्त जो को अमेरिका के अंदर 30% तुम लैटिनोज जो वोट आ ब्लैक ब्लैक मिलाए तो चंगो खास चंगी खासी तादाद आ जो अल्टिमेटली डिसाइसिव रोल प्ले थी कर जैकॾहिं इहो जंहिं तरीक़े सां इहो हिन वक़्तु जेको हाणे फाइनल क्वेश्चन आहे प्रोग्राम जो वक़्तु बि पूरो थिए थो अमरीका जो रोल जेको आहे एज़ अ ग्लोब वर्ल्ड जे अंदरि जेको आहे जीअं तव्हां चयो त ओबामा जेको आहे उनखे जंगनि मां हिननि मां जेको आहे कढी जेको आहे तव्हां चओ था त अमरीकन्स इंट्रोवर्ट थींदा था वञनि
डू यू सी अचण वारा चार साल हिलरी क्लिंटन एज अ प्रेसिडेंट ऑफ द अमेरिका हुन जो जेको ग्लोबल रोल आहे उहो वधीक घटिजंदो ऐं हू पंहिंजो इंटरनल अफेयर्स ते वधीक फोकस कंदा? एक्चुअली छा आहे त अमेरिका जे अंदरि जेको ग्रिडलॉक पैदा थी थो वञे जॾहिं तव्हां खां कांग्रेस खसिजी थी वञे, मतिलबु हिकिड़ी ॾिसो न, ओबामा हेल्पलेस थी वियो. ओबामा पंहिंजे सेकेंड टर्म में को अहिड़ो मेजर लेजिस्लेशन न करे सघियो, छाकाणि त ॿई हाउस हलिया विया उन्हनि जे हथ में. हाणे बि जेकॾहिं क्लिंटन अचे थी ऐं उनजे अचण खां पोइ नफ़ीसा ॿुधायो त सेनेट में उन्हनि खे इम्कान आहे त वापसि अचनि. हा, उहो 53-48 जो एतिरो फ़र्क़ु हुयो मुंहिंजे ख़्याल में, उहो हिकिड़े या ॿिनि ते जेको आहे उन्हनि जो थियो. पर ॻाल्हि इहा आहे त फ्यूचर में जेकॾहिं इहो ॾाढो इम्पोर्टेंट आहे त क्लिंटन खे जेकॾहिं हाउस में मेजॉरिटी मिले थी. हाउस न मिलंदो हुननि खे, जेकॾहिं हाउस में मिले थो ऐं मथे बि कंहिं तरीक़े सां जीअं हे था मैनेज करे वञनि त पोइ मेजर रिफॉर्म्स करे सघे थी. न त हिलरी लाइ हिकिड़ी ॻाल्हि मशहूरु आहे त हीअ बाय पार्टिज़न जेको लेजिस्लेशन आहे या बा हिन जी जेका एक्सपर्टीज़ इहा आहे त हीअ अक्रॉस द आइल जेको आहे ॿिन्ही पार्टियुनि खे मिलाए हिन सेनेट जे ज़रिए पाण हीअ भाई ॼण सेंट्रिस्ट आहे ऐं हीअ मॉडरेट हुनजो हिकिड़ो रहियो आहे. पर इंटरनेशनली मां सम्झां थो त अमेरिकन्स खे उहा जेका एग्रेसिव जेको जेका पॉलिसी बुश जे ज़माने में ॾिठीसीं असां या जेका ट्रंप पियो चवे उहा असांखे हाणे नज़र न ईंदी. हाणे इंगेजमेंट्स थींदा चाइना सां बि, रूस सां बि, यूरोप सां बि. रूस जे ख़िलाफ़ लोकल लेवल ते स्ट्रेटजिक अलायंसिस अमेरिका कंदो, जीअं हाणे जंहिंजो शुरूआति ओबामा करे वियो आहे इंडिया सां, ऐं कोशिशि कंदा त चीन जे ख़िलाफ़ हिकिड़े हवाले सां. हा, चीन खे कंटेन करण जी पॉलिसी जेका आहे उहा पंहिंजी रूस जो छा आहे त ॾिसो, रूस जो जेको रोल आहे उहो एशिया पैसिफिक में एतिरो कोन्हे, हालांकि उहो घिरी आयो आहे, ज़ोरी अची वेठो आहे सभु हुन में मिडल ईस्ट में, त जीअं पंहिंजी जेका पंहिंजो वेट वधाए. पर एक्चुअली हुननि जो जेको रोल आहे बेसिकली, अॼु बि अमेरिका ऐं रूस जेको आहे उहो हिंदुस्तान जहिड़े वॾे मुल्क जो सभु खां वॾे में वॾो डीलर आहे, पंहिंजो सप्लाई थो करे. उहो सप्लाई भली करे ॾिसो न, उहो त हाणे आर्म्स जी बि जेको, पर हिन वक़्तु अमेरिका इंडिया वधीक हिक ॿिए जो वेझो. सही ॻाल्हि आहे, तव्हांजी वॾी महिरबानी तव्हां असांखे जॉइन कयो. नाज़रीन, हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हांखे प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो, पर तव्हांखे सर्वेस ॾेखारींदा हलूं. द इंडिपेंडेंट अख़बार बरतानिया जी आहे, उनजो सर्वे तव्हांखे ॾेखारियूं था. 347 वोट जेको आहे उन्हनि जे सर्वे मुताबिक़ हिलरी क्लिंटन खणंदी, जॾहिं त 191 वोट जेका आहे उहो ट्रंप साहब खणंदो. BBC जो सर्वे 48% इम्कान आहे त हिलरी क्लिंटन खटंदी, जॾहिं त 44% जेको आहे डोनाल्ड ट्रंप जे फतह जा इम्कान ॾेखारिया वञनि पिया. लॉस एंजलिस टाइम्स जो सर्वे जेको असांखे ॿुधाए थो त 352 वोट जेका आहे उहा हिलरी क्लिंटन जे फ़ाइदे में वेंदा, जॾहिं त 136 वोट जेको आहे सिर्फ़ु डोनाल्ड ट्रंप साहब खटे सघो. वॉल स्ट्रीट जनरल जेको आहे उन जे बकौल 275 वोट हिलरी क्लिंटन जा ऐं 215 वोट जेके आहिनि पंहिंजो ट्रंप साहब जा पका आहिनि. बाक़ी जेको आहे वोटनि लाइ ॿिन्ही खे जेको आहे स्विंग स्टेट जे अंदरि टॉसअप ते आहिनि. फॉक्स न्यूज़ जेको पंहिंजो रिपब्लिकन पार्टी जो तर्जुमान सम्झो ईंदो आहे उहो बि ॿुधाए थो त जेको हिलरी क्लिंटन 48% उनजी फतह जा इम्कान आहिनि, जॾहिं त 44% ट्रंप जी फतह जा इम्कान आहिनि. वॉशिंगटन पोस्ट ॿुधाए थी त 275 वोट जेके आहिनि उहे हिलरी क्लिंटन जा पका आहिनि, जॾहिं त 215 वोट ट्रंप साहब खणी सघे थो. CNN जो पोल असांखे ॿुधाए थो त 204 वोट जेके आहिनि ट्रंप जा हिन वक़्तु ताईं पका आहिनि, जॾहिं त 268 वोट जेके आहिनि उहे हिलरी क्लिंटन जा पका आहिनि, जॾहिं त 66 यानि 66 वोट अहिड़ा आहिनि जेके बैटल ग्राउंड स्टेट जा आहिनि, जंहिंमें उहो पेंसिल्वेनिया, फ्लोरिडा, ओहायो ऐं नॉर्थ कैरोलिना वग़ैरह शामिल आहिनि. प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो. पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाज़ खे इजाज़त सदाई गॾु.